बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो का आगाज़ मैं अपने गार्डन से कर रही हूँ। मौसम माशाल्लाह बड़ा अच्छा था आज, और यहाँ पे वेदर जो है वो काफ़ी चेंज हो चुका है। सर्दी जो है वो तकरीबन आ गई है, काफ़ी ठंड होती है सुबह के टाइम। और ये हमने क्यारी में एक तरफ जो है वो गुलाब के पौधे और फूलों के पौधे लगाए हुए हैं, और दूसरी तरफ जो है ये पुदीना और टमाटर और थोड़ा सा जो है वो आलू का एक पौधा लगा हुआ है, और कुछ हमने धनिया वगैरह लगाया था वो अब ख़त्म हो गया है। टमाटर माशाल्लाह इस साल हमारे बड़े अच्छे हुए हैं। और साथ जो है उसके बाद ये मैं अंदर आ गई थी, और कपड़े मैंने रात को एक दिन पहले वॉश किए थे तो वो समेटने वाले थे, जल्दी से वो समेट लिए। साथ में जो है वो ब्रश एक दफ़ा मैंने जो है वो लगा दिया था ताकि सफाई जो है वो हो जाए। ऊपर वाले हिस्से में जो है वो मैं हूवर लगा देती हूँ उसे, और नीचे से जो है वो मैं ब्रश ही ज़्यादातर लगा देती हूँ। और उसके बाद नाश्ता बना रही थी मैं, क्योंकि आज जो है वो हमें मेरे बेटे की अपॉइंटमेंट थी तो उसके लिए जाना था। उसका हेयरिंग टेस्ट है। स्पीच डिले जब भी कोई बच्चा होता है तो उसका हेयरिंग टेस्ट जो है वो ज़रूर करते हैं, कि ताकि पता चल सके कि कानों में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, कि बच्चा जो है वो ठीक से सुन रहा है या नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह उसका, मेरे बेटे का जो है वो हेयरिंग टेस्ट तो ठीक हो गया था बिल्कुल माशाल्लाह, कान उसके ठीक है। स्पीच डिले के लिए अब वो फर्दर प्रोसेस बताएंगे, अपॉइंटमेंट देंगे कि क्या उसको हेल्प कर सकते हैं स्पीच डिले, अगर बच्चा जो है वो नहीं अभी तक ठीक से बोल रहा। और उसके बाद हम लोग जो है वो शॉपिंग के लिए आ गए थे, और बच्चे जो हैं यहाँ पे प्ले एरिया में खेल रहे हैं। इससे काफ़ी आसानी हो गई थी ना हमें, कि बच्चे जो हैं वो खेलते रहे और हमने साथ में शॉपिंग कर ली। और घर आके जो है वो कुकिंग करनी थी, जल्दी जल्दी ये मैं चिकन निकाला और इसको ना डीप फ्रोस्ट वाले ऑप्शन पे लगा दिया माइक्रोवेव में, और आसानी से ना ये डीप फ्रोस्ट हो गया। और चिकन या गोश्त को जब भी फ्रीज़ करें ना तो उसके लिए यह टिप है कि आप उसको, जितना भी आपके पास शॉपिंग बैग है या बड़े शॉपिंग बैग में ना, सिंगल लेयर में उसको करके तो फ्रीज़ करें। इससे वो बड़ी आसानी से ना डीप फ्रोस्ट हो जाता है। और अगर आपको थोड़ा यूज़ करना है और हाफ़ उसको निकालना है तो वो भी आप निकाल सकते हैं। और यहाँ पे हम लोग जो है वो पुलाव बना रहे थे। मेरी मदर इन लॉ जो है वो पुलाव बना रही थी, और बच्चों के दादा अबू क्योंकि ज़्यादा चावल खुश होकर नहीं खाते तो उनके लिए मैंने रोटी बना दी थी। और बच्चों को भी जो है वो कुछ ना कुछ खिला दिया था, क्योंकि बाहर से आए तो बच्चे भी काफ़ी जो है उन्हें भूख लगी हुई थी। तो साथ साथ जो है ये हमारे पुलाव राइस भी बन रहे हैं। इस तरह मिलजुल कर काम करने से जो है वो काम सारे जल्दी ख़त्म हो जाते हैं और परेशानी भी नहीं होती। चावलों को दम लगा दिया था, और साथ में मैंने रायता और सलाद वगैरह काट लिया था। प्याज को मैं पहले काट के तो इसको धो लिया था नमक लगा के, और उसके बाद जो है वो बाकी चीज़ें इसमें मिक्स करके थोड़ा सा जो है वो सॉल्ट, ब्लैक पेपर और लेमन अगर हो तो वो भी मैं इसमें थोड़ा सा ऐड कर लेती हूँ। ये देखिए जी माशाल्लाह हमारे चावल पुलाव बन के तैयार हो गया है। बहुत ही अच्छा ये माशाल्लाह बना था। और अब हम इसको जो है वो अपने डिनर को एंजॉय करेंगे। और आपके वीडियो देखने के लिए बहुत शुक्रिया। और प्लीज़ फुल वीडियो वॉच करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें वीडियो अगर आपको पसंद आए, क्योंकि हम लोग जो हैं वो अब चैनल बना लिए हैं तो एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे तो इंशाल्लाह हमारे चैनल भी जो है वो ग्रो करेंगे। अल्लाह हाफिज़।